अस्सलामुअलैकुम दोस्तों, मैं थोड़ा भाई अजमल शाह तो तुम वेखते पे अजमल टीवी हासिलपुर। तो जनाब आज भाई से 10 बकरियां और एक ब्रीडर की वीडियो लैके आए। माशाल्लाह बहुत ही प्यारे जानवर ने और बिल्कुल मुनासिब रेट है। भाई ने हमेशा तरह जनाब मैं तसलीला चेक करें ना तो जी ना दोस्तों साढ़े चैनल सब्सक्राइब नहीं किया, साढ़े चैनल सब्सक्राइब कर दियो, नाल घंटी दबाओ ताकि साड़ी इस तरह की हर नवी वीडियो भाई तक सब तो पहले पहुँचे। तो जनाब माशाल्लाह दा जनाब तकरीबन माशाल्लाह 6 तो 7 बकरियां क्रॉस भी ने माशाल्लाह फुल साइज दियाँ। कोई भाई आत लाना चाहता जनाब तहसील हासिलपुर जिला बहावलपुर हेड इस्लाम तो जनाब मेरा डेरा है। इन्होंने आत तसली मेरा बिरा चेक करके भी खरीद सकते हैं। बाकी ऑनलाइन आखो जेड़े शहर च आखो मैं इंशाल्लाह कारगो की सहूलत भी मौजूद है जनाब, जेड़े शहर च आखो भेजे सो। लेकिन बेहतर तरीका है जनाब तुम आप आओ आत इन्होंने अखा नाल चेक करो, तसली नाल चेक करके माशाल्लाह लै जाओ। दूंदियाँ चौगियाँ और छिगियाँ बट्ठा ने जनाब पहला सूआ सूइयाँ, दूसरा सूआ जनाब क्रॉस इन पे, कुछ क्रॉस होने के काबिल हैं। ब्रीडर माशाल्लाह A+ क्वालिटी का है। अगर जनाब तुम एक करके मैं चेक करावा तो माशाल्लाह फुल साइज है जनाब तकरीबन 36-38 इंच जनाब बकरियां के कद भी हैं पईयां और माशाल्लाह लखां दी चीज़ां दो महीने दी क्रॉस भी बकरियां हैं पईयां और फुल साइज दियाँ। और रेट इंशाल्लाह जो भाई ने मैं देसा इंशाल्लाह पूरे पाकिस्तान तुम चेक कर लो इस तरह का रेट जनाब तुम कोई भाई ना देसी। बाकी जो भाई WhatsApp पर रबता करते जनाब मैं इन्होंने तुम मूँह पट के भी चेक करा देसा, हर चीज़ क्लियर चेक करा देसा भाई नूं। तो मैं कोशिश करना कि जनाब तुम एक कैमरा मार के भी चेक करा देव। ये दूसरे नंबर वाली आ गई जनाब, ये जनाब तीसरे नंबर आ गए असल खट्टे जिन्हें जनाब मदरसे के रांगन पे बिल्कुल बरीक पशा, बिल्कुल कद चंगे, जिसामत अच्छी, 2 महीने की तकरीबन क्रॉस, मुँह दुनिया चौगियाँ और छिगियाँ। हमेशा कोशिश होती है अच्छे तो अच्छे और मुनासिब रेट वाले जनाब जानवर लैके आइए और ताकि जेड़ा भाई भी खरीदे शौक भी पूरा हो और अच्छी चीज़ें बने। ये जनाब तकरीबन चौथे नंबर पर आ गई और 5वें नंबर पर आ गई। माशाल्लाह क्वालिटी चेक करो, लमड़ देना नसीब की गल। बाकी माशाल्लाह चीज़ा चेक करो कि भाई किस तरह की चीज़ा चेक करे, बिल्कुल बरीक पशम, तोता फेस, लंबे कान और रंगदार पट्ठन माशाल्लाह। ये चेक करो माशाल्लाह असल खट्टे चीज़ें जनाब माशाल्लाह मदरसे के रंग है। ये क्वालिटियाँ चेक करो बहुत प्यारी। ये तकरीबन धुंधी पट्ठ है माशाल्लाह, 2 दांत पहला सूआ सूई हुई है जनाब माशाल्लाह। बाकी मुँह पट के भी चेक करा रहे सा। ये चेक करो माशाल्लाह चिट्टे ताल दिया माशाल्लाह, बिल्कुल चिट्टे ताल। दूध भी नतले जनाब तकरीबन नतले दूध भी क्योंकि पहला सूआ सूई हुई हैं, दूध भी माशाल्लाह मौजूद है। बाकी भाई में रेट बिल्कुल आज ऑफर रेट देना जनाब, इन्होंने हवाने भी चेक कर सकते हैं माशाल्लाह बेहतरीन। बाकी एक करके भाई ने तसली ना चेक करे सा माशाल्लाह। यदि लंबाई चेक करो, अगर यकीन मांझा किसी फार्म देख लो तो लाख रुपए की बकरी इस तरह यकीन मांझा कोई नहीं देता। अगर पूरी लाट ले सो जनाब हिक्के रेट है भाई हम देसा। अगर अलग ले सो जनाब मेरे 35-36 हज़ार रेट वाली बकरियाँ, बल्कि 40 हज़ार वाली बकरियाँ भी माशाल्लाह मौजूद हैं पईयां। बाकी लाट ले सो बिरामन हिक्के रेट देसा, बिल्कुल मुनासिब रेट है माशाल्लाह। क्वालिटी चेक करो, ये भी तकरीबन चौगी छिगी पाठ है जनाब, ये भी तकरीबन 2 महीने की क्रॉस है। ये चेक करो माशाल्लाह बहुत ही वधिया चीज़ा ने 10 पट्ठों की लाट खलोती है। बाकी मेरे को 4-5 होर भी खलोती हैं, 14-15 बकरियां जनाब मेरे को इस टाइम मौजूद हैं, मिल जाए भाइयों को। बाकी जो वीडियो के चेक करा रहे हैं भाइयों मैं 10 बकरियां चेक कराई फुल साइज है माशाल्लाह, वड्डे कदा च जनाब, कान भी लंबे तो चौड़े, असल खट्टे चीने जनाब मदरसे से माशाल्लाह रंगन। क्वालिटी चेक करो माशाल्लाह। ये आखिरी नंबर से तकरीबन आ गए। बाकी तो ब्रीडर चेक करा तो भाई रेट भी दस देना मैं। ये जनाब माशाल्लाह ब्रीडर है, 4 दांत मुँह है जनाब, चौगा असल मदरसे का जनाब, हर पॉइंट है पूरा 101% जनाब माशाल्लाह। मक्खी चीना फुल साइज है, मुँह 4 दांत, कलर है चेक करो चिट्टे ताल का जनाब, नकौड़ा लंबाई जालर हर पॉइंट माशाल्लाह तसली वाला। बकरियाँ माड़ी मोटी कोई कमी भी है तो इंशाल्लाह ब्रीडर क्रॉस कर सी अल्लाह तो हुक्म बच्चे 100% जमसे। ये तो जनाब कलर माशाल्लाह चेक करो बहुत प्यारा है, बहुत ही प्यारा कलर है सो माशाल्लाह। जेड़ा भाई पहले रबता कर जनाब और मिल सी, जेड़ा भाई आमना चाहता बयाना करा दे जनाब, बाकी एहतियात अखन नाल चेक करके भी खरीदे। नकौड़ा जालर जनाब माशाल्लाह बच्चे की चेक करो बहुत प्यारी है माशाल्लाह। लवण देव नसीब की गल है, चीज़ एक नंबर हो सी जनाब, लंबे तो चौड़े कान जनाब, मत्था बंद, चिपटे सिंग, तोता फेस है माशाल्लाह, चिट्टी अख सू जेड़ी ब्रीडर के पॉइंट होंगे हर पॉइंट है जनाब माशाल्लाह पूरा है। ये चेक करो 10 पट्ठा एक ब्रीडर जनाब लाट है, खुश नसीब भाई जो खरीद इंशाल्लाह अच्छे लफ्ज़ ना याद कर सी। मुँह चौगा जनाब 4 दांत चेक कर सकते हैं मेरा भाई, और लंबाई कद भी माशाल्लाह चंगा है। बाकी रेट दस मैं जो भाई बकरियाँ ली सी जनाब फाइनल तो 26 हज़ार लग सन, बकरियाँ फाइनल 26 हज़ार और बकरा जनाब फाइनल 75 हज़ार लग जासी। नंबर स्क्रीन पर WhatsApp चल रही है।